बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम गाइस, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है हाउ टू अर्न मनी फ्रॉम द यूट्यूब रिस्टोरेशन चैनल। तो हम अपने चैनल से किस तरह नहीं कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे शिराज टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। सो जिस तरह हमने आपको तय किया, इसका हमारा टॉपिक है हाउ टू अर्न मनी फ्रॉम द यूट्यूब रिस्टोरेशन। तो हम यूट्यूब रिस्टोरेशन चैनल से किस तरह नहीं कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। वंडरिंग हाउ टू मेक मनी ऑन यूट्यूब विदाउट द शोइंग योर फेस। सो इफ यू आर मैनी पीपल वांट टू बी एबल टू क्रिएट वीडियोस एंड अर्न मनी। बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर अर्न मनी कर रहे हैं, यूट्यूब पर क्रिएट वीडियोस करिए, बट नॉट एवरीबडी वांट्स टू शो हर फेस। लेकिन हर कोई यहाँ पर अपने फेस शो नहीं कर रहा है। सो लकीली देयर आर द प्लेंटी ऑफ द वेज समवन कैन मेक मनी ऑन यूट्यूब विदाउट शोइंग फेस। तो नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर कैन यू मेक मनी विदाउट शोइंग योर फेस। अपने फेस को शो किए बगैर आप किस तरह नहीं कर सकते। माइट बी वंडरिंग, आपको ये सुनकर हैरान होगा, कैन यू मेक मनी ऑन यूट्यूब, क्या आप यूट्यूब पर अर्निंग कर सकते हैं विदाउट शोइंग योर फेस, अपने फेस को शो किए बगैर। तो हम किस तरह रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आफ्टर ऑल हमारे पास मैनी पीपल यहाँ पर ऑनलाइन क्लाइम करते हैं तो मेक मनी यूजिंग अ वैरायटी ऑफ द स्ट्रेटजीज, बट मैनी ऑफ दीज स्ट्रेटजीज एंड अप बीइंग इन्फेक्टेड। लेकिन बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर बीइंग इन्फेक्टेड होते हैं। यू कैन मेक मनी ऑन यूट्यूब विदाउट शोइंग योर फेस। मैनी पीपल पॉपुलर चैनल यूट्यूब आर फेसलेस एंड अर्न अ सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ मनी थ्रू गूगल एडसेंस, फ्लिप मार्केटिंग एंड मैनी मोर। सो जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर वेज टू मेक मनी ऑन यूट्यूब विदाउट शोइंग फेस। हमारे पास कुछ वेज मौजूद है जिसके जरिए हम आपको बताएंगे। बिलीव इट और नॉट, अगर आप बिलीव करना चाहते हैं करें तो नहीं, सो नॉट। सो many videos can be made in a faceless fashion. The type videos you choose a create with will depends on your preferred style and interested. After all, just because a type of videos can be made it so हमारे पास यहाँ पर कुछ है stock footage videos, gaming and foreign language conversation, first person tutorial हमारे पास मौजूद है। सो स्टॉक फुटेज में हम यहाँ देख सकते हैं मैनी कंटेंट क्रिएटर आर इन कॉन्स्टेंट सर्च ऑफ स्टॉक फुटेज देयर कैन यूज इन देयर वीडियो। जिससे आप देख सकते हैं कुछ बहुत ज़्यादा लोग हैं जो अपने स्टॉक फुटेज को यहाँ पर यूज़ करते हैं अपने वीडियोज़ में। सो इन देयर जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इन देयर वीडियोज़ द सिंग एज द दिस इज इन केस यू कैन रिकॉर्ड स्टॉक फुटेज वीडियोज़ फॉर दूज इन वीडियो एंड ग्रो अ चैनल डूइंग सो। तो आप यहाँ पर अपने चैनल के साथ बहुत इजीली अर्निंग कर सकते हैं। अलॉन्ग द सेम लाइन्स अगर हम यहाँ सेम लाइन्स देखें, यू कैन क्रिएट अ वॉइस ओवर वीडियोज, अपनी वॉइस ओवर वीडियोज एंड वेयर स्टॉक फुटेज इज यूज टू द रिप्रेजेंटेड व्हाट यू आर सेइंग विजुअली। सो स्टॉक फुटेज यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है कि आप यहाँ पर विजुअली आप क्या कर रहे हैं। सो इफ़ यू मैंशन अ ट्री, जैसे आप एक मैंशन करते हैं एक ट्री को, यू कैन जैसे आप यहाँ देख सकते हैं आप एक मैंशन करते हैं एक ट्री को, जिसके लिए आप यू कैन हैव द स्टॉक फुटेज ऑफ अ ट्री अपेयर ऑन द स्क्रीन। तो आप अपनी स्क्रीन पर स्टॉक फुटेज यहाँ पर चला देंगे ट्रीज़ की, एंड विच एवर रूट यू चूज, जो भी रूट आप चूज़ करेंगे टू गो व्हेन यू चूज फ्रॉम द स्टॉक फुटेज वीडियोस यू कैन क्रिएट इन मैनी डिफरेंट वेज एंड पॉपुलर। सो नंबर टू हमारे पास है वीडियो गेम्स से आप बहुत इजीली अर्निंग कर सकते हैं। गेमिंग वीडियो हैज़ बीन पॉपुलर ऑन यूट्यूब फॉर मैनी ईयर्स, बहुत सालों से यहाँ पर गेमिंग वीडियोज यहाँ पर यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। अलॉन्ग विद दिस अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं सम ऑफ द लार्जेस्ट चैनल ऑन यूट्यूब आर गेमिंग चैनल्स। बहुत ज़्यादा यहाँ पर लार्जेस्ट चैनल जो यूट्यूब के हैं वो गेमिंग चैनल्स है। कीपिंग दिस फैक्ट्स इन माइंड, जिससे आप फैक्ट इन माइंड देख सकते हैं। इट ईजी टू सी वाई क्रिएटिंग गेमिंग वीडियोस, आप किस तरह गेमिंग वीडियोस को क्रिएट कर सकते हैं। वुड बी ग्रेट ऑप्शन, आपके पास एक ग्रेट ऑप्शन है फॉर अ फेसलेस चैनल, जो एक फेसलेस चैनल के तौर पर है। देयर आर many type of gaming videos that can be created, let's play guide and commentaries कर सकते हैं आप, इस पर गाइड कर सकते हैं। some of the most popular, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर डिपेंडिंग करते हैं अपने गेम चूज टू द मेक वीडियोस अबाउट creating certain type of the video might be more idea than others। तो आप यहाँ पर कैप्चर कर सकते हैं वीडियो गेमिंग फुटेज को। यू कैन इधर यूज अ कैप्चर कार्ड और बिल्ड द रिकॉर्डिंग फीचर्स ऑन दिस ऑन द मोस्ट पॉपुलर कंक्लूड हम यहाँ पर देख सकते हैं। हमारे पास है कंपिलेशंस हमारे पास है, जिसके लिए हम यहाँ देख सकते हैं कंपिलेशन वीडियोज आर सम ऑफ द मोस्ट पॉपुलर वीडियोज ऑन यूट्यूब। प्लेंटी ऑफ द चैनल्स दैट पब्लिश टिकटॉक कॉम्पिलेशन हमारे पास है कि जिससे आप देख सकते हैं हमारे पास फनी मूवमेंट्स की हम वीडियोस बना सकते हैं। एस्ट्रैक्ट हमारे पास रिसीव द मिलियन ऑफ एवरी ईयर हमारे पास व्यूवर्स आते हैं। सो हम यहाँ पर देख सकते हैं ऑल्सो दे कैन ईजी टू क्रिएट, यहाँ पर बहुत ईजी क्रिएट एडिटिंग रिक्वायर करते हैं। सो क्रिएट दैम इज सिंपल, आप इसे क्रिएट करें सिंपली आप यहाँ पर वर्क करें। सो हमारे पास म्यूजिक है, म्यूजिक इज वन ऑफ द बेस्ट वे टू अर्निंग। सो जिससे आप देख सकते हैं आप यहाँ पर एज यू कैन प्रोबेबली गेस, जैसे आप यहाँ पर प्रोबेबली गेस कर सकते हैं म्यूजिक वीडियोस कैन बी क्रिएटेड विदाउट शोइंग योर फेस। अपने फेस को शो किए बगैर आप इस तरह म्यूजिक वीडियोस को भी बना सकते हैं। सो ऑन द कैमरा, अपने कैमरा मैनी वीडियोस जैसे मैनी म्यूजिक वीडियोस कंटेन स्टैटिक इमेज, बहुत ज़्यादा वीडियो स्टैटिक इमेज पर यहाँ पर अपलोड की जाती है। वेयर फ्रॉम विच इज फ्रॉम द डेट फाइन मोस्ट व्यूअर्स ऑफ वॉच म्यूजिक वीडियोस टू लिसन टू म्यूजिक। सो बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर म्यूजिक वीडियोस को देखने के लिए नहीं बल्कि म्यूजिक सुनने के लिए वीडियोस देखते हैं। हमारे पास पॉडकास्ट है, पॉडकास्ट में वाइल मैनी पीपल बिलीव दैट द वीडियो पोस्ट कार्ड एंड पॉडकास्ट एंड नेसेसरी, बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर वॉइस ऑनली प्रोडक्ट करते हैं। रिसीव द लार्ज नंबर ऑफ व्यूवर्स। सो यहाँ पर हमारे पास एनिमेशन है, एनिमेशन वीडियोस के जरिए हम बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। हमारे पास मेडिटेशन है, मेडिटेशन के जरिए हम बहुत ईजिली अर्निंग कर सकते हैं। फील द वेट ऑफ योर बॉडी ऑन योर चेयर एंड द यहाँ पर आप देख सकते हैं सिमिलर टू म्यूजिक वीडियोस मेडिटेशन पॉपुलर टाइप ऑफ वीडियोस क्रिएट फ्रॉम द लुकिंग एट अर्न मनी यूट्यूब विदाउट शोइंग योर फेस। सो हमारी वीडियो जाती है आपको हमारी वीडियो चलेगी, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे
शिराज टेक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अपना कितना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।